किसी भी डॉक्टर को ये पता नहीं होता है, वो लेबोरेटरी नहीं है डॉक्टर। आपने जो तत्व दिखाए हैं उसके आधार पर वो लिखता है। पूरे मध्य प्रदेश में दवाई बिक्री है जी। एक डॉक्टर ने लिखी, सारे डॉक्टरों को बर्खास्त करोगे? बर्खास्त करना चाहिए स्वास्थ्य मंत्री को, बर्खास्त करना चाहिए ड्रग्स का जो कंट्रोलर है उसको, बर्खास्त करना चाहिए पीएस स्वास्थ्य को, बर्खास्त करना चाहिए कमिश्नर स्वास्थ्य को, इनको करना चाहिए। ये एक डॉक्टर को बताने के लिए कि हमने कार्रवाई की और स्वास्थ्य मंत्री को छोड़ना चाहते हैं, आपकी जिम्मेवारी से बचना चाहते हैं। मुख्यमंत्री की संवेदनशीलता तब दिखेगी इन बच्चों के प्रति, तब जब स्वास्थ्य मंत्री को अभी बर्खास्त करके हेलीकॉप्टर में बैठेंगे।